हेलो फ्रेंड्स, दांतों की समस्या एक ऐसी समस्या है जो किसी को भी कभी भी हो सकती है, जिसकी वजह दांतों की ठीक से देखभाल और साफ सफाई न करना है, जिसके कारण उनमें सूजन, सड़न आदि की समस्या उत्पन्न हो जाती है। इसलिए जितना जल्दी हो सके इस समस्या का इलाज करवाना चाहिए। आज हम आपको कुछ प्राकृतिक नुस्खे से दांतों को चमकदार और मजबूत बनाना सिखाएंगे। बैक्टीरिया खत्म कैसे करें? तो लौंग को दांत के दर्द के लिए सबसे अच्छा उपाय माना जाता है। इसके अलावा शरीर को स्वस्थ रखने के लिए भी लौंग का प्रयोग किया जाता है। लौंग में विशेष गुण पाए जाते हैं जिससे दांतों में दर्द और बैक्टीरिया खत्म होता है। इसके लिए एक लौंग अपने दांतों में हो रहे दर्द वाले स्थान पर रखें। ऐसा करने से धीरे धीरे दांतों का दर्द कम होने लगेगा। मुंह की बदबू से राहत के लिए नीम की पत्तियां जहां इन्फेक्शन से दूर रखती है, वही नीम का दातुन दांतों के लिए एक रामबाण उपाय है। दांतों पर तथा मुंह में मौजूद बैक्टीरिया ही मुंह की बदबू का सबसे बड़ा कारण होता है। ऐसे में नीम का दातुन सभी बैक्टीरिया को खत्म करने में काफी लाभदारी है। इससे दांत मजबूत होते हैं और उसके साथ ही उनमें कीड़ा लगने की संभावना भी खत्म हो जाती है। दर्द में राहत के लिए अगर दांत हिलने लगे तो उसके लिए हर दिन सुबह उठकर नमक के साथ सरसों का तेल मिलाकर अपने दांतों को इससे साफ करें और दर्द वाली जगह पर भी लगाएं। इसके बाद हल्के हाथों से दांत पर मसाज करें, कुछ ही दिनों में फर्क देखने को मिलेगा। बबुल की छाल, अगर आपके मसूड़ों में खून और सूजन आती है तो बबुल की छाल सबसे कारगर उपाय है। इसके लिए आप रोज 3 बार बबुल का काढ़ा बनाकर कुल्ला करें और आप इसकी पत्तियां, फूल और फलियों को बराबर मात्रा में लेकर चूर्ण बना लें और इस चूर्ण का रोजाना दांत साफ करने से दांतों में सभी रोग दूर हो जाएंगे। पीलापन दूर करने के लिए दांतों के लिए तुलसी के अनेक फायदे हैं। अगर आपके दांतों में पीलापन है तो तुलसी के पत्तों को धूप में सुखाकर उसका पाउडर बना लें, फिर पाउडर को टूथपेस्ट में मिलाकर रोजाना ब्रश करने से दांतों में चमक आ जाती है। इसके अलावा संतरे के छिलके और तुलसी के पत्ते को सुखाकर भी पाउडर बनाकर ब्रश करने के बाद पाउडर से दांतों की मसाज करें, इससे दांतों का पीलापन दूर रहेगा। आज के लिए इतना ही। अब मैं एक नया वीडियो लेके आती हूँ, तब तक के लिए नमस्कार। थैंक यू फ्रेंड्स।